किडिने ट्रांस्प्लांट के बाद में डिप्रेशन इसके बारे में आज मैं आपसे बात्चीत करने वाला है के स्टड़ी बताने वाला हूँ एक करीब-करीब 55 साल का वेक्ति मेरे पास में आया उसको उसके पत्नी ने लाया और उन्हें कहा कि पिछले देड़ महने के पहले इनका किड्नी ट्रांस्प्लांट हुआ है और वह स्वैपिंग किया उन्हें पर स्वैपिंग मतलब ऐसा है कि यह जो वेक्ति लाया था तो इस अपरत का हस्बन जो था उसकी किड्नी इसको दिया मतलब ऐसा चकर घुमाएं क्यूंकि इसके मेसेज की किड्नी इसको मैच ने हो रही थी निगेट हुआ हो ब्लड गूप निगेट हुआ इसलिए वास स्वैपिंग किया और स्वैपिंग करने के बाद में नैचरली टीव मैंने खानी पड़ेंगेशी दॉक्टर ने बोला बाद में चारे-पाचार की मेडिसन खानी पड़ेंगे मेंने कि उसमें कपी सारे रेस्टिक्शन्स है बोले मैं इतने दिन सफर करते रहा पहले किड्नी प्राप्लेम से बाद ने पी ऑपरेशन किया इसके बाद में मतलब अटका के ले रहा तो उसमें नहीं सफल हुआ मैं एक बार एक दुबार उसमें ज्यादा गूली खाली है नीन की मर उसमें भी उसको कुछ नहीं हुआ मतलब डेस्थ नहीं तो भी उसको जबर्दस्ति उनके रिलेटिव नि लाया मैं अभी देखो किड्नी ट्रांस्प्लांट आपका हुआ आपको चिंता लग रही है एंग्जाइटी है डिपरेशन है मैं आपको कुछ दबाई देता हूं जिसके वज़े से आपको नीन अच्छे आजाएंगी रिलाक्स हो जाएंगे टेंशन कम हो जाएंगा और बात में अ इसको मैं ने निकल आता बाहर उसको क्या डर था वह हम देखेंगे और बात में क्या कर सकते हैं जीवन जिने के लिए पताने और कितने साल जिएगा मालूम नहीं है तो उसमें उसने खुशी से जिने के लिए हम क्या कर सकते हैं क्योंकि रिटायर्मेंट हो चुकी थी विया था और वियारेस के बाद नहीं बीमारी दिखी कि वह किड्नी की बीमारी है आफ्टर वियारेस और फिर अभी घर में बैटे दिन वर कामकाश कुश अफ्टने जिन्देगी वर नुकरी किया वहां से घर पर आए तो मालूम ही नहीं करना किया है तो अक्सर लोगों को जब रिटायर हो जाते हैं तो अकसर काफी लोगों को रिटायर्मेंट के बाद में बहुत सारी बीमार या आती है और उसका कारण ही है कि उन्हों दिन पर कि थैंट पर अंदर नंदर सोचते रहते और बीमारी आती रहती है तो इससे का इलाज है उसका कि भई बीमारीयां टालने के लिए रिटार में प्लैन करना जरूरी है रिटार्मेंट के बाद में क्या करना उसका ब्लैंदिंग करो ताकि इस तरह का डिपरेशन इसर की बीमारी होंगे नहीं यह वीडियो आपको अच्छा लागा तो जरूर शेर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक यू वेरी मच्छ णेस एक शर बंचे मारी हो जड़ा हो जरूर शेर करो हो तो जरूर शेर करो म करो दो